नमस्कार दोस्तों, क्रेज़ी मेडी इन्फो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त आशीष। आज मैं एक मेडिसिनल इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आज का जो हमारा टॉपिक है कॉमन कोल्ड, यानी कि सर्दी जुकाम बुखार में आपको क्या करना है। सबसे पहले तो इसके लक्षण जान लेते हैं। इसके जो लक्षण होते हैं, हल्के फुल्के गले में खराश, हल्की फुल्की आंखों से पानी आना, नोज़ कंजशन यानी कि नाक का जाम हो जाना और हल्की फुल्की खांसी होना। इसका जो पॉजिटिव फैक्टर है जिसकी वजह से सर्दी जुकाम होता है उसका नाम होता है राइनो वायरस। अब हम बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में। इसका जो ट्रीटमेंट होता है 3 से 5 दिन का होता है। इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं तो इसका सबसे पहले हम एक एंटीबायोटिक लेंगे जिसका नाम होता है एग्यूमेंटिन 625, जो कि आपको इसको सुबह शाम लेना है। इसके साथ एक रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन यानी कि सांस के या गले के इन्फेक्शंस के लिए एक टैबलेट आती है एजिडाइसो, उसको भी आपको लेना है सुबह शाम दोनों टाइम। अगर आपको हल्की फुल्की खांसी है, सूखी खांसी है तो एलेक्स सिरप ले सकते हैं साथ में, या हल्का फुल्का म्यूकस आ रहा है यानी कि बलगम आ रहा है तो कॉस्कोपिन ले सकते हैं। सिरप लेने का जो तरीका है 10-10 ml आपको 3 टाइम लेना है। अगर एलर्जिक खांसी है तो आपको लेना है मॉन्टिकॉप टैबलेट, वो भी रात को। और इसके साथ में आपको एक एसिडिटी की दवा भी लेनी है, एसिलोक 150, क्योंकि ये सारी आप जो दवा लेंगे इसकी वजह से केमिकल रिएक्शंस होती हैं जिसकी वजह से आपको एसिडिटी हो सकती है। और इसकी जो सावधानियां हैं कॉमन कोल्ड की, आपको गर्म पानी लेना है और ठंडी चीज़ें अवॉइड करनी हैं। धन्यवाद।